हैदराबाद के आईआईटियंस ने आर्टिफिशियल आंख को तैयार कर दिया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर कोलॉजिस्ट। साइंस के ऐसे नए फैक्ट्स जानने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। आईआईटी हैदराबाद, एलबी प्रसाद आई इंस्टीट्यूट और सेंटर फॉर सेलुलर एंड मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के साइंटिस्ट मिलके इंडिया का पहला 3D प्रिंटेड ह्यूमन कॉर्निया बना दिया है। और गेस व्हाट, ये बनाया गया है ह्यूमन कॉर्निया टिश्यू से निकलने वाली हाइड्रोजेल से।